क्यों 11th बर्बाद होती है और कोई 3 या 4 चीजें? बहुत सारे बच्चों को लगता है कि 11th बर्बाद हो गई है ना, होती नहीं है। उसका कारण ये आईआईटी इज सच अ टफ एग्जाम कि इंस्टीट्यूट स्टार्टिंग में जो इजी पेपर ले रहे होते हैं वो अक्टूबर नवंबर तक 11वीं कक्षा के अंदर डिफिकल्ट पेपर अपना आईआईटी के अपना रंग रूप पे आ जाते हैं कि तो आईआईटी कराना ही, आईआईटी की प्रिपरेशन की फीस ली है, तो सितंबर अक्टूबर तक रियल आईआईटी एडवांस का मॉक टेस्ट होता है जिसमें बच्चों को लगता है कि मैं तो कुछ कर ही नहीं पा रहा। तो भाई वैसे भी कुछ खास उखाड़ने की जरूरत है नहीं, आपको 360 में से 100 नंबर लाने हैं मात्र, which makes it even less than 30% से भी कम। और 11th का बच्चा अभी ताजा 10 से निकला है, वो 95 के नीचे बात ही नहीं करता।